विश्वास। कहते हैं कि जो खुद पे विश्वास करते हैं वही एक दिन कुछ खास करते हैं। उनको कोई पीछे खींचने वाला नहीं होता, क्योंकि अपने भविष्य के लिए वो दूसरों की भविष्यवाणी नहीं सुनते। इसीलिए खुद पे भरोसा रखो और आगे बढ़ते रहो, क्योंकि वो कहते हैं ना कि सूखे पेड़ों पे भी कभी कभी पंछी रुक जाते हैं, और विश्वास अगर पक्का हो तो भगवान भी मिलने आते हैं।